तो आज मेरा आ गया है। मैंने प्रोटीन ऑर्डर किया था और ये आज आगे पहुंचा है। ये मैं सोया था, फिर पार्सल वाले ने 5-10 बार कॉल किया था। फिर मैं सोया था, फिर उसको उठ के गया और हाँ, वो चला गया था तब तक। उसके बाद मैंने उसको दोबारा कॉल किया, भैया कहाँ हो? तो उसने फिर वो बताया। फिर मैं ये अभी लेके आया। बड़ा सा पैकेट है, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या डला हुआ है। जो एक क्रिएटिन और एक बिगिनर वाला जो क्या होता है वो प्रोटीन पाउडर होता है, 2 kg का, वही मंगवाया हूँ। ओपन करके देखते हैं कि क्या है, कैसा है।